हेलो दोस्तों, चेस द गोल करियर इंस्टीट्यूट के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के ऊपर आप सबका हार्दिक अभिनंदन है। इस वीडियो के अंदर हम सूचना सहायक भर्ती परीक्षा के टाइपिंग के रिजल्ट को लेकर के बात करेंगे। 27, 28 और 29 अगस्त को अधीनस्थ बोर्ड के द्वारा सूचना सहायक भर्ती परीक्षा के टाइपिंग एग्जाम का आयोजन करवाया गया और यदि टोटल नंबर ऑफ पोस्ट की बात की जाए तो 3415 टोटल पद हैं आपकी सूचना सहायक भर्ती परीक्षा के अंदर और इसके 2 गुना कैंडिडेट यानी कि तकरीबन 6830 कैंडिडेट्स को डीवी के अंदर मौका दिया जाएगा। यानी कि आप लगभग ये मान लो कि तकरीबन 7000 ऐसे कैंडिडेट होंगे जिनको डीवी के अंदर मौका मिलेगा। और इस बार जो आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाए जाएंगे वो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन अधीनस्थ बोर्ड के द्वारा नहीं करवाए जाएंगे, जबकि जो भी संबंधित विभाग है उस संबंधित विभागों के द्वारा ही सूचना सहायक भर्ती परीक्षा के जो भी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है वो करवाए जाएंगे। यदि हम टाइपिंग के रिजल्ट को लेकर के बात करें तो सितंबर के सेकंड वीक तक आपके टाइपिंग के रिजल्ट आ जाएंगे। 27, 28 और 29 तारीख को टाइपिंग की एग्जाम हुई और सितंबर के सेकंड वीक तक आपके टाइपिंग का जो रिजल्ट है उसके आने के पूरे चांसेस हैं। तो दोस्तों, ये एक अपडेट था जो इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों तक पहुंचाया गया। यदि वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और यदि आप चैनल पर नए हैं तो इस भर्ती परीक्षा से रिलेटेड कोई भी लेटेस्ट अपडेट को तुरंत जानने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलते हैं ऐसी ही एक और लेटेस्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।